बिल्ली बाजार से एक तरबूज को खरीद लेता है मियाऊ, और किसान को देखता है। किसान और बिल्ली तरबूज को खेत में लगा देते हैं। अगले दिन देखते हैं खेत में तरबूज भरा होता है। फिर बिल्ली और किसान तरबूज को इकट्ठा करते हैं और बाजार में बेचने आ जाता है। तभी यहाँ कुछ बंदर किसान को खेत में तरबूज को खा रहे होते। जब किसान और बिल्ली बाजार से लौट कर आती है तब बंदर को देखकर किसान का बहुत ही गुस्सा आ जाता है और किसान और बिल्ली मिलकर बंदर को मार मार कर भगा देती है। लेकिन किसान और बिल्ली मिलकर रोने लगते हैं। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किए।